उनके बाद उनको लोग मतलब दो एक दिन के बाद हम लोग को बुला के बोला कि ऑपरेशन आज हम लोग करते हैं हम लोग ने ठीक है कीजिए बोला रिक्स है ठीक है हम लोग रिक्स लेते हैं ये लोग हम लोग लिया ऑपरेशन लो किया है ऑपरेशन करने के बाद एक दिन का बाद ही छुट्टी दे दिया है जिस कारण मतलब पेशेंट उस कंडीशन में नहीं था छुट्टी के लाइक कंडीशन में नहीं था लेकिन वो जबरदस्ती डिस्चार्ज ली ऑपरेशन का हुआ ऑपरेशन एक मतलब जैसे तीन तारीख को ऑपरेशन हुआ था ना तो चार तारीख को लोग छुट्टी दो तारीख को भर्ती किया किए का ऑपरेशन पैर का कमर का कमर का हड्डी टूट गया था उसके लिए मतलब कंडि, वो कंडीशन में पेशेंट नहीं था मेरा उस कंडीशन में नहीं था फिर भी ये लोग डिस्चार्ज कर दिया पेशेंट को हम लोग लेके चले गए घर गा। हम लोग को डॉक्टर बोला कि आपका पेशेंट ठीक है तो हम लोग लोग सब सात तारीख को तारीख को, तो, को डिस्चार्ज किया था ये लोग बोला की तो हम बोले कि सर मेरे पापा हमको नहीं लग रहा कि इस कंडीशन पे है छुट्टी का लाइक लेकिन ये लोग जबरदस्ती डिस्चार्ज करके हम लोग को छुट्टी दे दी तारीख को ऑपरेशन किया और सात तारीख को डिस्चार्ज कर लेके चल गए हम लोग घर घर पे लेकर गए पापा का कंडीशन मेरा ठीक नहीं लग रहा था एक दिन हम घर पे रखे थे मतलब एक दिन हम आज जैसे दोपहर में ले गए ना तो एक दिन हम रखे थे दिन फिर इनको ला के तो हम कुल बोले कि, सर इनका क्या आप लोग किस हिसाब इस, से इनको छुट्टी दे दिए तो लोग बोले की नहीं आपको पेशेंट तो ठीक ही है तो हमको हम बता दिए कैसे ठीक है हमको तो कंडीशन देख के ठीक नहीं लग रहा उसके बाद आज भर्ती किए थे सर कल सुबह में तो आज देखिए सर वो प्रॉमी ट्रीटमेंट चला के वो लोग बॉडी में पूरा नीला नीला हो।, नीला हो गया बॉडी रहा है कैसा कोई ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट बहुत खराब हुआ सर बहुत गलत ट्रीटमेंट चलाया ये लोग सिर्फ पैसा के चलते हम लोग को एक बार भी बोल देता ना कि पैसा ला और देना होगा हम लोग कहीं ना कहीं से अरेंज करके पैसा ला के लेकिन ये लोग पैसा के चलते पापा का ज्ञान मिली का नाम है फिरोज खान कहा बी एन आर कुल्ठी बी एनआर कितना साल उम्र हो गया उम्र कितना बासठ साल उम्र हो क्या बोल रहा है अभी कोई बात

কোমর আর কি সেই নার্সিংহোমে আমরা নিয়ে এসেছিলাম এখানে অপারেশন করেছে ডক্টর পাঁচ তারিখে সাত তারিখে ছুটি দিয়ে দিয়েছে পেশেন্টের কন্ডিশন ভালো ছিল না তা ছুটি দিয়েছে আমরা বাইরে ব্লাড টেস্ট করিয়েছি সমস্ত রিপোর্ট খারাপ এই জন্য আমরা চাই হসপিটাল কর্তৃপক্ষের কাছে আপনাদের কি মনে হচ্ছে যে চিকিৎসায় গাফিলতি চিকিৎসা পুরো গাফিলতি গাফিলতির কারণে তা যে অবস্থা কি চাইছেন আমরা ইনসাফ কিছু কথা হলো এখন ওপরে গেছে আরো দাদা ভাইরা আছেন স্যাররা আছেন কথা বলছেন ওপরে আমার নাম জেনাব ইসমিল্লা